આપણે જોઈશું ધોરણ 9 વિષય હિન્દી પાઠ 4 કર્ણ કા જીવન દર્શન ઉસકે તમામ પ્રશ્નો તરીકે સમજોજી હમે ઇસ વિડિયો મેં દેખેંગે તો યે વિડિયો હૈ તો વો થોડા સા બડા હોગા તો સંપૂર્ણ વિડિયો દેખે શરૂ કરતે આજ કા ઇસ વિડિયો પ્રશ્ન પહેલો નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર 5-6 વાક્યો મેં લખીએ પહેલા કર્ણ કો રાજ્ય કી ઈચ્છા ક્યો નહીં હૈ ઉત્તર કર્ણ ત્યાગી ઓર દાની પુરુષ હૈ વૈભવ વિલાસ મેં ઉસકી રુચિ નહીં હૈ રાજ્ય મિલને પર સિર પર અનેક ચિંતાએ સવાર હો જાતી હૈ બસ થોડે સમય કે લિયે હસી ખુશી ચમક દમક ઓર ભોગ વિલાસ કી સામગ્રી ઉપલબ્ધ હો જાતી હૈ કર્ણ ઇન ક્ષણ ભૂગર વસ્તુઓ કો તુચ્છ સમજતા હૈ ઇસલિયે ઉસે રાજ્ય કી ઈચ્છા નહીં હૈ બે દાની પુરુષો કા સ્વભાવ કૈસા હોતા હૈ ઉત્તર દાની પુરુષ ધન દોલત કો સંગ્રહ કરને કી વસ્તુ નહીં માનતે વે અપના ધન દૂસરો કો બાટને મેં હી રુચિ રખતે હૈ વે અપની બહુમૂલ્ય વસ્તુએ દૂસરો કો દેને મેં સંકોચ નહીં કરતે વે કિસી સે કુછ લેતે નહીં વે દૂસરો કો દેને મેં સુખ કા અનુભવ કરતે હૈ ઇસ પ્રકાર દાની પુરુષો કા સ્વભાવ દયાલુ ઓર ઉદાર હોતા હૈ પ્રશ્ન 3 કર્ણ કા ગરુડ કો અપના આદર્શ ક્યો માનતા હૈ અથવા કર્ણ સ્વયં કો ગરુડ ક્યો માનતા હૈ ઉત્તર ગરુડ કબૂતરો કી તરહ મહલો કે સોનહલે શિખરો મેં રહેના પસંદ નહીં કરતા વહ પહાડો યા ચટ્ટાનો કી દરારો મેં રહેતા હૈ નાગપાશ સે છુડાને કી શક્તિ ગરુડ મેં હી હોતી હૈ કર્ણ કા સ્વભાવ ભી ગરુડ કે સમાન હૈ રાજપાટ ઓર વૈભવ વિલાસ કો વહ પસંદ નહીં કરતા વહ મિત્ર દુર્યોધન કો યુદ્ધ કે નાગપાશ સે છુડાના ચાહતા હૈ ઇસ પ્રકાર ગરુડ જૈસા સ્વભાવ હોને કે કારણ કર્ણ ઉસે અપના આદર્શ માનતા હૈ પ્રશ્ન 4 સુખ સમૃદ્ધિ અધીન રહેને વાલે મનુષ્ય કી ક્યા દશા હોતી હૈ ઉત્તર સુખ સમૃદ્ધિ કે અધીન રહેને વાલે મનુષ્ય ધીરે ધીરે અપના પ્રભાવ ખો દેતા હૈ રાજપાટ રાજમુકુટ ઓર મણિમય સિંહાસન ઉસકા તેજ હર લેતે હૈ ઉસકી વૈભવ પાને કી લાલસા પ્રતિદિન બઢતી જાતી હૈ પરંતુ યહી લાલસા અંત મેં ઉસકા વિનાશ કરતી હૈ ઇસ પ્રકાર સુખ સમૃદ્ધિ કે અધીન રહેને વાલે મનુષ્યો કી અંત મેં દુર્દશા હોતી હૈ પ્રશ્ન 5 કૈસા વ્યક્તિ પુરુષ નહીં કહેલા શકતા ઉત્તર ચાંદની રાત કા આનંદ લેને વાલા ઓર ફૂલો કી છાયા મેં પલને વાલા વ્યક્તિ સાંસારિક દ્રષ્ટિ સે ભાગ્યવાન હોતા હૈ એશ આરામ કા જીવન ઉસે સુંદર કોમલ બના દેતા હૈ પરંતુ એશે વ્યક્તિ મેં સાહસ ઓર પુરુષ નહીં હોતા પુરુષ પાને કે લિયે કષ્ટો કા અમૃત પીના પડતા હૈ આંધી ઓર ધૂપ સહન કરની પડતી હૈ સંઘર્ષો મેં જી કર વિઘ્નો પર વિજય પાને વાલા વ્યક્તિ હી પુરુષ કહેલાતા હૈ પ્રશ્ન 2 નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર 2-3 વાક્યો મેં લખીએ પહેલા વૈભવ સે ક્યા પ્રાપ્ત હોતા હૈ ઉત્તર વૈભવ સે મનુષ્ય કો ઢેર સારી ચિંતાએ ઓર થોડી સી હસી ખુશી પ્રાપ્ત હોતી હૈ ઇસકે અતિરિક્ત
उसे चमक दमक दिखाने का अवसर और क्षणिक भोग विलास प्राप्त होता है। 2. गरुड़ कहाँ रहता है? उत्तर, गरुड़ पहाड़ों में निवास करता है। चट्टानों की फटी दरारें ही उसका घर होती है। 3. परोपकारी मनुष्य क्या कहते करते हैं? उत्तर, परोपकारी मनुष्य धन का कभी संग्रह नहीं करते, वे अपने धन को जरूरतमंद लोगों में बांट देते हैं। 4. कर्ण दुर्योधन का साथ क्यों नहीं छोड़ सकता? उत्तर, दुर्योधन के सामने युद्ध का कोर संकट है, इसलिए सच्चा मित्र होने के कारण कर्ण आपत्ति के समय उसका साथ नहीं छोड़ सकता। प्रश्न 3, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। 1. कर्ण की एकमात्र इच्छा क्या है? उत्तर, कर्ण की एकमात्र इच्छा है कि उसके हाथों में सदा दान की निर्मल सरिता बहती रहे और निर्धनों के दुख हरती रहे। 2. किस तरह के लोग कंचन का भार नहीं ढोते? उत्तर, कर्ण जैसे दानी पुरुष कंचन का भार नहीं ढोते। 3. धन संपत्ति किस लिए है? उत्तर, धन संपत्ति परोपकार के लिए है। 4. सुख समृद्धि के अधीन मानव का क्या होता है? उत्तर, सुख समृद्धि के अधीन मानव का तेज प्रभाव दिन प्रतिदिन क्षीण होता जाता है और उसकी दुर्दशा होती है। प्रश्न 5, कर्णीबंध से कौन छुड़ाता है? उत्तर, कर्णीबंध से गरुड़ जैसे साहसी और वीर पुरुष ही छुड़ाते हैं। 6. कर्ण स्वयं को किसके समान बनाता है? उत्तर, कर्ण स्वयं को पक्षीराज गरुड़ के समान बताता है। 7. कर्ण को कौन सा अहिपाश काटना है? उत्तर, कर्ण को दुर्योधन पर आई विपत्ति रूपी अहिपाश काटना है। 8. वैभव हेतु ललचाने का क्या परिणाम होता है? उत्तर, वैभव हेतु ललचाने का यह परिणाम होता है कि वह लालच की मनुष्य को नष्ट कर देता है। 9. दानी पुरुषों का स्वभाव कैसा होता है? उत्तर, दानी पुरुषों का स्वभाव दयालु और उदार होता है। प्रश्न 4, टिप्पणी लिखिए। 1. कर्ण की अभिलाषा। उत्तर, कर्ण दानी पुरुष है, वह प्रतिदिन जरूरतमंद लोगों को दान देता है, उसे राज्य पाने की इच्छा नहीं है। वैभव पाकर लोग विलास में जीना उसके स्वभाव के विरुद्ध है। वह दयालु और उदार वृत्ति का है। गरीबों के प्रति उसके मन में करुणा है। उसकी यही अभिलाषा है कि वह अपनी दान वृत्ति से निर्धनों का दुख दूर करता रहे। 2. कर्ण का मित्र धर्म। उत्तर, कर्ण का जीवन अन्याय और अपमान से भरा हुआ था। एक दुर्योधन ने ही उसे सम्मान दिया और उसे अपना मित्र बनाया। कर्ण दुर्योधन के इस उपकार को कभी नहीं भूल पाया। महाभारत का युद्ध शुरू होने से पहले श्री कृष्ण उसे पांडव पक्ष में लेने गए। उन्होंने उसे राज्य देने का प्रलोभन भी दिया, परंतु कर्ण ने उसका प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया। उसने दुर्योधन का साथ छोड़ने से स्पष्ट इनकार कर दिया। इस प्रकार कर्ण ने दुर्योधन के प्रति अपने मित्र धर्म का पालन किया। प्रश्न 5,
निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। एक, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल दान की देव सरिता निर्मल, करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। उत्तर, कर्ण श्री कृष्ण से कहता है कि हे केशव, आप मुझे राज्य देने का प्रलोभन दे रहे हैं, परंतु मैं वैभव विलास का जीवन पसंद नहीं करता, मुझे अपनी कोई चिंता नहीं है, मुझे दान देने में रुचि है, इसलिए मैं केवल यही चाहता हूँ कि मैं गरीबों को हमेशा दान देता रहूँ और उनके दुख दूर करता रहूँ। दो, मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, शिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी वीत उसे छोड़, रणखेत पाटना है मुझको, अहीं पास काटना है मुझको। उसका अर्थ होता है, कर्ण श्री कृष्ण से कहता है कि इस समय मेरी स्थिति गरुड़ पक्षी के समान है, मुझे राजमुकुट नहीं पहनना है, इस समय दुर्योधन भारी संकट में है, युद्ध रूपी नागपाश ने उसे जकड़ रखा है, मुझे दुर्योधन के इस नागपाश को काटना है, दुर्योधन को युद्ध में विजय दिलाना है, मुझे गरुड़ की तरह अपना दायित्व निभाना है। प्रश्न छे, अंदाज अपना अपना, अपना मत स्पष्ट कीजिए। एक, यदि कोई जरूरतमंद इंसान आपके मदद मांगे तो आप क्या करेंगे? उत्तर, यदि कोई जरूरतमंद इंसान मुझसे मदद मांगे तो पहले मैं उसकी जरूरत के बारे में पूछूंगा, यदि मुझे उसकी जरूरत सच्ची लगी तो मैं अवश्य उसकी मदद करूंगा। मदद करने के यदि दूसरों के सहयोग की आवश्यकता हुई तो उनका सहयोग भी लेने में मैं संकोच नहीं करूंगा। प्रश्न दो, आपको पता चले कि आपका दोस्त संकट में फंसा हुआ है तो आप क्या करेंगे? उत्तर, संकट में पड़े हुए मित्र की मदद करना मेरा कर्तव्य है, इस कर्तव्य का पालन करते ही मैं मित्र धर्म को निभा सकता हूँ, अपने आप को सच्चा दोस्त साबित कर सकता हूँ, इसलिए संकट में पड़े हुए मित्र को संकट से छुड़ाना ही, मैं कोई कसर न रखूंगा। तीन, आपके पास जरूरत से ज्यादा धन संपत्ति है तो आप क्या करेंगे? उत्तर, अपने पास जरूरत से ज्यादा धन संपत्ति होने पर मैं उसका उपयोग परोपकार में करूंगा, मैं अनाथ आश्रम में वहां के जरूरतमंदों को उनकी जरूरी चीजें खरीद कर ला दूंगा, प्यासों के लिए प्याऊ बनाऊंगा और गरीबों को अन्नदान दूंगा। इस प्रकार अपने पास जरूरत से ज्यादा धन संपत्ति होने पर मैं उसका उपयोग दूसरों के दुख दूर करने में करूंगा। प्रश्न सात, निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। एक, अत्यल्प अर्थ होता है बहुत थोड़ा। वाक्य, सांसारिक भोग विलास अत्यल्प सुख देते हैं। दो, चातकित्स्य अर्थ होता है चमक चकाचौंध। वाक्य, देहाती मित्र मुंबई की चाक चिस्क पर मुग्ध हो गया।
चार कनकाव एटले अर्थ होता है सुनहले। वाक्य राजमहल में कनलाप शिखर हमारा ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। चार तपक्षीण अर्थ होता है प्रभावहीन। अर्थ वाक्य शाप के प्रभाव से मुनि तुरंत तपक्षीण हो गए। पांच क्लेश अर्थ होता है कष्ट एवं वेदना। वाक्य पुत्र के अनुचित व्यवहार से पिता को बड़ा क्लेश हुआ। छह झंझावात अर्थ होता है तूफान। वाक्य बर्फीले झंझावातों में भी हमारे सैनिक देश की रक्षा करने डटे हुए हैं। सात फर्णीबंद अर्थ होता है नागपाश। वाक्य पता नहीं संकट के इस फर्णीबंद से हमें कौन छुड़ाएगा। प्रश्न आठ निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में ढूंढकर उन शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। हम नीचे उत्तर देखते हैं और वाक्य में प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले समानार्थी अर्थ वन सुखोपभोग अर्थ होता है विलास। दूसरा है हथेली अर्थ होता है करतल। तीसरा प्रचुर अर्थ है प्रभुत। चौथा दरज जवाब होता है दरार। पांचवा आंधी समानार्थी अर्थ अंधड़। छठा पानी अर्थ वारी। सातवा गरल अर्थ होता है विष। आठवा चट्टान अर्थ होता है शेल। वाक्य प्रयोग एक राजा सदा विलास में डूबा रहता है। दूसरा बच्चे का करतल देखकर ज्योतिष ने उसका भविष्य बता दिया। तीसरा वह गांव में रहता था पर उसके पास प्रभुत संपत्ति थी। चौथा गरुड़ पहाड़ों की दरार में निवास करता है। पांचवा सारी रात अंधेड़ ने कहकर मचा दिया। छठा सदा स्वच्छ वारी पीना चाहिए। सातवा देखते ही देखते सांप का विष बच्चे के शरीर में फैल गया। आठवा शेल से उस पार झरना था। विभाग एक पद्यलक्षी प्रश्न पहला सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक सांसारिक सुख भोगने की इच्छा खाली जगह की नहीं थी। उत्तर आता है कर्ण। दूसरा राज्य से प्राप्त मनुष्य साथ ही नहीं ले जाता। जवाब वैभव। तीसरा कर्ण के आदर्श वाले मनुष्य खाली जगह का भार नहीं ढोते। उत्तर कंचन। चौथा दान की देव सरिता निर्मल करतल से खाली जगह रहे सदा। उत्तर आता है सरती। पांचवा गरुड़ खाली जगह में नहीं होता। जवाब महलों में। प्रश्न दो निम्नलिखित विधान सही है या गलत यह बताइए। एक कर्ण त्यागी और दानी पुरुष था। उत्तर आता है सही। कर्ण सर्प के समान है। उत्तर आता है गलत।
तीसरा, परोपकारी मनुष्य धन का संग्रह करते हैं। उत्तर आता है गलत। चौथा, धन संपत्ति परोपकार के लिए नहीं होती। उत्तर आता है गलत। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक शब्द में लिखिए। एक, कर्ण किसे तुच्छ प्रबोल प्रलोभन बता रहा है। उत्तर, राज्य को। दूसरा, राजमहलों की चोटियां किसका घर बनती है। उत्तर, कबूतरों का। तीसरा, मनुष्य के तेज को कौन हर लेता है। जवाब, सुख समृद्धि। चौथा, गरुड़ किसके बंधन से छुटा कर दिलाते हैं। उत्तर, सांप के। चौथा, निम्नलिखित प्रश्नों के साथ दिए गए विकल्पों से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। पहला, मुझे मनुष्य जो होते हैं खाली जगह का भार न ढोते हैं। उत्तर आता है सी, कंचन। दूसरा, प्रासंदों के कान भास शिखर होते खाली जगह की ही घर। उत्तर आता है कबूतर, बी। तीसरा, गरुड़ कहाँ नहीं होता है। उत्तर आता है ए, महलों में। चौथा, नर विभव हेतु खाली जगह है। उत्तर, डी, ललचाता। पांचवा, खाली जगह पास काटना है मुझको। उत्तर आता है रणखेत, सी। विभाग दो, व्याकरण लक्षी। एक, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। एक, विलास। उत्तर आएगा सुखोपलोग। दूसरा, करतल। उत्तर आएगा हथेली। तीसरा, तुच्छ। उत्तर आएगा क्षुब। चौथा, प्रचुर। उत्तर आएगा प्रभुत। पांचवा, दरज। उत्तर आएगा दरार। छठा, प्रासाद। उत्तर आएगा राजमहल। सातवा, शिखर। उत्तर आएगा चोटी। आठवां, आंधी। उत्तर आएगा अंधड़। नौवां, वारी। उत्तर आएगा पानी। दसवां, विष। उत्तर आएगा गरल। ग्यारह, शेल। उत्तर आएगा चट्टान। बारह, अयन। उत्तर आएगा गमन। तेरह, कोमल। उत्तर आएगा मृदु। चौदह, भुजंग। उत्तर आएगा सर्प। पंद्रह, आताप। उत्तर आएगा धूप। प्रश्न दो, निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। एक, निर्मल। उत्तर आएगा मलिन। दूसरा, निर्धन। उत्तर आएगा धनवान। तीसरा, प्रभुत। उत्तर आएगा कम। चौथा, शिखर। उत्तर आएगा तलहटी। पांचवा, कोमल। उत्तर आएगा कठोर। छठा, अमृत। उत्तर आएगा विष। सातवा, तुच्छ। उत्तर आएगा महान। आठवा, अल्प। उत्तर आएगा अधित। नौवा, बिखेरना। उत्तर आएगा बटोरना। प्रश्न तीन,
निम्नलिखित शब्दों का संधि विग्रह करके लिखिए। पहला अल्यल्प, उतरेगा अति प्लस अल्प। अति प्लस अल्प। दूसरा सुखोपलोग, अर्थ आएगा सुख प्लस उपभोग। तीसरा परोपकार, उत्तर आएगा पर प्लस उपकार। चौथा सिंहासन, सिंह प्लस आसन। पांचवा निर्मल, नीर प्लस मल। छठा कनलाभ, उत्तर आएगा कनक प्लस आभ। चौथा प्रश्न, चौथा निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य में से विशेषण पहचान कर लिखिए। पहला विलासी राजा प्रजा के प्रति ध्यान नहीं दे देता था। उत्तर आएगा, विशेषण आएगा विलासी। दूसरा हमारे राज्य में स्वर्णिम गुजरात योजना में अंतर्गत कई कार्यक्रम होते हैं। उत्तर आएगा स्वर्णिम। तीसरा संजावाटी हवा में गरीबों के झोपड़े नष्ट हो गए। उत्तर आएगा संजावाटी। चौथा समुद्र देश की यह निशानी होती है कि उसमें सभी लोग सुखी होते हैं। उत्तर आता है समुद्र। पांचवा धन वैभव को ही हम अति अग्रिमता देने वाले लोग तुच्छ होते हैं। उत्तर आएगा तुच्छ। प्रश्न पांचवा निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य में से वक्रवाचक संज्ञा पहचान कर लिखिए। पहला आजकल लोग प्रतिनिधि सेवक की भूमिका कम ही अदा करते हैं। उत्तर आता है सेवक। दूसरा कभी कभी संपत्ति का भोगी उसका मालिक नहीं होता। उत्तर आता है भोगी। तीसरा भयंकर स्वप्नों के को देखकर व्यक्ति नींद नहीं उड़ जाती। उत्तर आता है भयंकर। चौथा सुनार ने श्रवण से अति प्राचीन कलात्मक मूर्तियां बनाई। उत्तर आता है सुनार। प्रश्न छठा निम्नलिखित शब्द समूहों के लिए एक शब्द लिखिए। पहला मंदिर या पहाड़ का सबसे ऊंचा भाग, उत्तर आता है शिखर। दूसरा कनक जैसी आभा वाला, उत्तर कनकाप। तीसरा रेखा की तरह अवकाश, उत्तर आता है दरार। चौथा जिसका तेज तप क्षीण हो गया है, उत्तर आता है तक्षीण। पांचवा फणिधर नाग का बंधन, उत्तर आता है फणिपाश। छठा पक्षियों में राजा, उत्तर आता है पक्षीराज। प्रश्न सातवा निम्नलिखित शब्दों के उपसर्ग पहचान कर लिखिए। उत्तर पहला प्रयत्न, प्र प्लस यत्न। दो प्रलोभन, प्र प्लस लोभन। तीन प्रभुत, प्र प्लस भूत। चौथा निर्मल, नी प्लस मल। पांचवा अत्यल्प, अति प्लस अल्प। छठा प्रभाव, प्र प्लस भाव। सातवा निर्धन, नी प्लस धन। आठवा अमृत, अ प्लस मृत। नौवा अतिरिक्त, अति प्लस रिक्त। दसवा प्रतिदिन, प्रति प्लस दिन। ग्यारह दुर्दशा, दू प्लस दशा।
12 प्रचुर प्र प्लस चूर 13 विजय वी प्लस जय 14 परोपकार पर प्लस उपकार। प्रश्न 8 निम्नलिखित शब्दों के प्रयत्न पहचान कर लिखिए। उत्तर पहला सांसारिक अर्थ संसार प्लस इक्त, दूसरा सेवक सेवा प्लस क, तीसरा भयंकर भय प्लस कर, चौथा प्रभावहीन प्रभाव प्लस हीन, पांचवा स्वर्णम श्रवण प्लस ईम, छठा शीतलता शीतल प्लस ता, सातवा मणिमय मणि प्लस मई, आठवा क्षणिक क्षण प्लस एक, नौवा जरूरतमंद जरूरत प्लस मंद, दसवा दयालु दया प्लस लू, 11 आवश्यकता आवश्यकता प्लस ता, 12 बर्फीला बर्फ प्लस इला, 13 समृद्धि समृद्ध प्लस ई, 14 विलासी विलास प्लस ई, 15 झंझावाटी अर्थात है झंझावाट प्लस ई। जो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।